इसके लिए मैं आपको सबसे सिंपल तरीका बताऊंगी। ना आपको विस्कर यूज़ करना है, ना मिक्सर ग्राइंडर यूज़ करना है और ना ही ब्लेंडर यूज़ करना है। तो देखो, मैंने 1 कप मिल्क ले लिया है, नेस्कैफे की कॉफ़ी ले ली है, आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे एक खाली शीशी, आपके घर में ज़रूर ऐसी शीशी अवेलेबल होगी, ऐसी आप शीशी ले लें। और मैं अभी इसको बताऊंगी कि इसका क्या यूज़ है। 1 टीस्पून शुगर ले लूँगी। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून शुगर ले ली है। खाली शीशी एक बॉटल इस टाइप की ले ली है जिसका ढक्कन बहुत टाइट बंद हो जाए। इसमें सबसे पहले हम लोग शुगर ऐड कर लेंगे। ये मैंने इसमें कॉफ़ी भी ऐड कर ली है। ये थोड़ा गुनगुना पानी है, इसको भी मैं 1 टीस्पून ले लूँगी और इसमें ऐड कर दूँगी। यहाँ पे मैंने इसका ढक्कन बंद कर दिया है। सिर्फ इसको हमें शेक करना है जब तक चीनी की आवाज़ आना इसमें से बंद नहीं हो जाती है। तो अब हम इसे शेक कर लेंगे।